हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं रियलमी फ़ोन में कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रहा है तो कैसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा तो इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब देखिए जहाँ पर सभी ऐप रहते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे और अब यहाँ पर आने के बाद फ़ोन ऐप को ढूंढना है जिस ऐप से फ़ोन लगाते हैं। तो नीचे आएंगे तो ऐप मिल जाएगा, देखिए यहाँ पर आ चुका है। तो इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और फोर्स स्टॉप कर देना है। इतना करने के बाद अब यहाँ पर परमिशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और नीचे आ जाना है। और अब यहाँ पर चेक करना है, जो परमिशन अलाउ नहीं रहेगी उस परमिशन को अलाउ करना है। जैसे कि यहाँ पर नॉट अलाउ का ऑप्शन है, इसके नीचे जो भी परमिशन है अलाउ नहीं है तो हम इन पर क्लिक करते हैं। अब ऊपर अलाउ का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करते हैं और बैक आते हैं तो देखिए परमिशन अलाउ हो गया। तो इस तरह आप भी अपने फ़ोन में चेक करके सभी परमिशन को अलाउ कर देना। तो इतना कर लेने के बाद अब आना है बैक और अब इसी सेटिंग्स में स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और अब यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। और ऐसा करने से फ़ोन से कोई भी नंबर डिलीट नहीं होगा। और अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और इतना करने के बाद अब अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। और जैसे ही इतना कर लेंगे फिर जब भी कॉल करेंगे तो आवाज़ जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और इस तरह ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।